नमस्कार दोस्तों, ये देखिए हमारे पास पेशेंट आए हुए हैं जिनका एक्सरे है। ये देखिए स्पाइन की बेंडिंग किस तरीके से हो रखी है। स्कोलियोसिस है राइट साइड का, बहुत ज्यादा बेंडिंग हो रखी है। फ्यूजन हो रखा है, इधर हम देखेंगे लेटरल व्यू में तो फ्यूजन हो रखा है, स्पेस बहुत कम है। एमआरआई इनका नहीं हुआ है। इधर हम मस्कुलर स्पाज्म देख रहे हैं तो स्पाज्म बहुत ज्यादा है। सेक्रोइलाइटिस भी है, रोटेशन हो रखा है, ये ऊपर जा रहा है नीचे जा रहा है। देयर इज रोटेशन इन द पेल्विक आल्सो, और बहुत ज्यादा स्कोलियोसिस है। आज थर्ड विजिट है। 3 दिन में कितना आराम है वो बताइए। अरे आराम तो हो गया है काफी मुझे का, लेकिन दर्द का यही दर्द जो कम हो जाए तो फिर हाँ, दर्द पहले से कितना आराम है वो बताओ। पहले से तो काफ़ी ज़्यादा आराम है, मतलब जैसे झुक के पहले चल रहे थे, अभी तो बड़े चल नहीं पा रहे थे, अभी चल के दिखाइए। पहले दिन जब हमारे पास आए थे तो 2 लोग पकड़ कर लेकर के आए थे इनको, अभी स्ट्रेट चल रहे हैं। नहीं तो ये खड़े नहीं हो पा रहे थे। आप थे सब दिन। हाँ चलिए चलिए चलिए, चल के आइए। हाँ ठीक, लेटिए, पेट के बल। बस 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 बस, आपको रिलीफ देंगे, बहुत जबरदस्त रिलीफ दे देंगे। आज थर्ड विजिट है। ये देखिए एडजस्टर टूल है, एडजस्टर टूल से मैं एडजस्टमेंट कर रहा हूँ और आराम से लेटेंगे। बस, बहुत बढ़िया, फर्स्ट क्लास। हाथ पीछे कर लीजिए, बस। एडजस्टमेंट किया मैंने, अभी रिलैक्स छोड़ेंगे, बस। ऑस्टियोपैथी कर रहा हूं मैं, बस बस बस। बेस्ट मेजरमेंट करके दिया है, स्पाइन पूरी स्ट्रेट हो गई। 3 सेशन केवल लिया है, अभी ये पूरी तरीके से सीधे खड़े हो गए। ये देखो वॉकिंग देखो इनकी, बहुत बढ़िया, ताली बजा दो। वेरी गुड, आइए सीधे आइए। वेरी गुड वेरी गुड, बहुत बढ़िया, परफेक्ट, बहुत बढ़िया। फिर से चलिए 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 चलिए। डॉक्टर पूजा, व्हाट यू वांट टू से। देखो कितना आराम। सीधे चलिए, सीधे कमर सीधी करिए, कमर सीधी, यस, कमर सीधी करके चलिए। दर्द जाएगा, दर्द जाएगा। चलिए सीधे चलिए, सीधे चलिए, पूरी कमर सीधी हो गई, बहुत बढ़िया।